फ्रेंड्स, वेलकम टू मोहिनीज किचन। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही हेल्दी रेसिपी, सूजी का ढोकला। अक्सर हम बेसन वाला ढोकला तो बनाकर खाते रहते हैं। आप एक बार ये सूजी वाला ढोकला भी बनाकर जरूर ट्राई करें, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो अगर आपको आज की हमारी रेसिपी थोड़ी सी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको आज की हमारी रेसिपी कैसी लगी। तो आइए बनाना शुरू करेंगे सूजी का ढोकला। तो सूजी का ढोकला बनाने के लिए हमने लिए है यहाँ पर 1 कप ये बारीक वाली सूजी, और इसी के साथ हम डाल रहे हैं इसमें आधा कप दही। तो ये थोड़ी गाढ़ी दही है, इसी कप में हम थोड़ा पानी डालकर इसको भी हम इसमें डाल देते हैं। तो बस विस्क से हम अच्छे से इसको मिला देते हैं। किसी भी स्पैचुला या विस्क जो भी आपके पास है, इससे अच्छे से हम इसको मिला देंगे। अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया है। अब इसी में हम डाल देते हैं अदरक और मिर्ची का पेस्ट। 1 टीस्पून के करीब हमने ये अदरक और मिर्ची का पेस्ट डाला है। 1 टीस्पून हम इसमें डाल रहे हैं चीनी, 1 टीस्पून हम डाल रहे हैं इसमें नमक, और 2 छोटा चम्मच हम डाल रहे हैं इसमें ये ऑयल। इससे बहुत अच्छे हमारे ढोकले जो हैं वो अच्छे सॉफ्ट बनते हैं। बस सारी चीज़ों को हम अच्छे से इसमें मिला देते हैं। अब इसमें हम थोड़ा पानी डाल देते हैं। तो हमें इस बैटर को इतना ऐसा घोलना है जैसे हम इडली का जो बैटर बनाते हैं, जैसे उसकी कंसिस्टेंसी रखते हैं वैसे हम इसको घोलना है। तो बस इसको हमने अच्छे से घोल लिया। इसको कवर कर हम 10 मिनट के लिए फूलने के लिए रख देते हैं सूजी को। अब हमने ये कढ़ाई ली है, उस पर रखा है स्टैंड, उसमें डाल देते हैं पानी। तो हम कढ़ाई में स्टीम कर रहे हैं ढोकला को। आपके पास कुकर या स्टीमर जो भी अवेलेबल हो आप उसमें इसको बना सकते हैं। और ये मैंने लिया है प्लेट, और ये इस तरह का केक टिन भी आप ले सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो, उसमें आप ढोकला को बना सकते हैं। बस ऑयल डालकर हम इसको अच्छे से इसको ग्रीस कर देंगे, ताकि जब हम इसको ढोकला को बनने के बाद डीमोल्ड करें तो वो आसानी से निकल जाए। हमने इसको अच्छे से ग्रीस कर लिया है इस मोल्ड को, और हमारे 10 मिनट हो गए हैं करीब सूजी को रखे हुए। तो अच्छे से सूजी हमारी फूल चुकी है, और जो हमें बैटर है वो थोड़ा थिक लग रहा है। तो अब इसमें हम डाल देते हैं ये फूड सॉल्ट। इनो हम 1 सैशे डाल रहे हैं इसका। अगर आपके पास इनो नहीं है तो ½ टीस्पून के करीब आप इसमें बेकिंग सोडा भी डाल सकते हैं। वैसे इनो के ऊपर हमने डाल दिया है थोड़ा पानी, और बस इसको हम अच्छे से मिला देते हैं। तो बहुत हल्के हाथ से हमें इसको घोलना है, और बस घोलने के बाद हमें तुरंत ही इसको अपने जो ग्रीस किया हुआ हमने मोल्ड लिया है उसमें इसको डालना है। तो विस्क से हमने इसको हल्का सा मिला दिया है। अब स्पैचुला लेते हैं, अच्छे से उसको इनो को हम बैटर में मिला देते हैं। अच्छे से हम इसको मिला देना है बिल्कुल हल्के हाथ से, और तुरंत ही हमें इसको बैटर को अपने ग्रीस किए हुए इस प्लेट में डाल देंगे। हम सारा बैटर हम इसमें डाल देंगे। और हाँ, इसमें जिस प्लेट में हम इसको डाल रहे हैं, मोल्ड में जिसमें भी आप बना रहे हो, उसमें थोड़ा स्पेस होना चाहिए, क्योंकि जब ये ढोकला को कुक होगा तो वो थोड़ा फूलेगा। तो इतना स्पेस, जैसा मैंने बताया फिंगर से, आपको इतना होना चाहिए उसमें स्पेस ढोकला को फूलने के लिए। बस इसको हम कवर करके 10 से 12 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे इसको पकने देंगे। जब तक हमारा ढोकला बन रहा है तब तक हम इसके लिए तड़का बना लेते हैं। तो मैंने एक फ्राई पैन लिया है, उसमें मैंने डाला है थोड़ा ऑयल, उसी के साथ हमने डाल दी है ऑयल। जब हमारा गर्म हो जाए थोड़ी सी हींग, और अब हींग डालने के बाद हम इसमें डाल देते हैं ये राई के दाने। तो 1 टीस्पून के करीब हमने राई के दाने डाल दिए हैं इसमें। 4 से 5 हमने इसमें डाल दी हैं ये हरी मिर्च, और मैंने गैस बंद कर दी है क्योंकि हमारा जो पैन है बहुत गर्म हो गया है। तो इसी के साथ हमने डाल दिया है इसमें ये कड़ी पत्ता, 8 से 10 इसमें कड़ी पत्ता डाल दिए हमने। बस बढ़िया से हमारा जो ये जो तड़का है अच्छे से भून चुका है। इसमें हमने डाल दिए 1 टीस्पून के करीब ये सफ़ेद तिल। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है तड़के में। तो हमारा ये तड़का बनकर तैयार है। और हाँ, इसमें हम डाल देते हैं अभी आधा कटा हुआ नींबू, इसका रस हम इसमें डाल देते हैं। और इसमें हम डाल देते हैं अभी 1 टीस्पून के करीब शक्कर डालना ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप डालें, अदरवाइज आप इसको स्किप भी कर सकते हैं तड़के में। तो हमारा तड़का भी बनकर तैयार है, और ढोकला भी हमारे जब तक स्टीम हो रहे हैं चेक कर लेते हैं हम ढोकला को। 10 मिनट के करीब हो गए हैं। बहुत अच्छी हमारी ढोकला बनकर फूल गया है। तो इसको बस हम निकाल लेते हैं। जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाए तो ऐसे हम चाकू से इसको किनारे ऐसे थोड़ा स्क्रैच कर लेंगे, और बस इसको हम प्लेट पर रखकर ऐसे पलट लेंगे। देखिए बड़े आसानी से ये निकल गया है, क्योंकि हमने इसको पहले बहुत अच्छे से ग्रीस कर दिया था। देखिए कितना फ्लफी और जालीदार ढोकला हमारा बनकर तैयार हुआ है।
आसान इसको बनाना। ये हमारा ढोकला बढ़िया बनकर तैयार हो गया है। जो हमने तड़का बनाकर रखा है उसको हम इस पर डाल देते हैं तड़का को। तो तड़का भी हमारा अच्छा ठंडा हो गया है, उसको हम डाल देते हैं इस पर। अच्छे से इसको स्प्रेड कर देंगे तड़का को चारों तरफ। तो हम बेसन के ढोकला तो अक्सर बनाते रहते हैं, एक बार आप ये सूजी वाला ढोकला भी बनाकर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। बस इसको हम पीसेस में ऐसे कट कर लेंगे। तो आप अपनी पसंद के अनुसार छोटे बड़े पीसेस में इसको कट कर सकते हैं। मैंने इसको ऐसे पीसेस में इसको कट कर लिया है ढोकला को। तो दिखाती हूँ आपको कितना जालीदार हमारा ढोकला बनकर तैयार हुआ है। तो ये सूजी वाला ढोकला भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। हमारे सूजी वाले ढोकले को बनाकर भी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। बस इसको हम सर्व करने के लिए निकाल लेते हैं प्लेट में। तो ज़रूर ट्राई करें हमारी इस रेसिपी को, आपको बहुत पसंद आएगी। अगर आपको आज की हमारी रेसिपी थोड़ी सी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको आज की हमारी रेसिपी कैसी लगी। तो मिलते हैं अगली नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।